अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं सब लोग। वेलकम टू स्मीना कुकिंग रेसिपी। आज हम बनाएंगे जिंगर पराठा रोल। चलिए स्टार्ट करते हैं। चिकन लें और उसके इस तरह पीसेस कर लें। अब हम इसको मैरिनेट करते हैं। इसमें अब अदरक लहसुन का पेस्ट डालें। अब इसमें सिरका ऐड करें। मैंने 2 चम्मच लिए हैं। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जितना आपका चिकन है उसके मुताबिक आप इसमें डाल दें और साथ में चिली सॉस डाल दें। इसमें अब ये सारे स्पाइसेस डालें, नमक, काली मिर्च, हल्दी, लाल मिर्च, कुटी हुई लाल मिर्च, दड़ा मिर्च। अब इसको सब मसालों को इसमें ऐड कर दें और इसको अच्छे से मिक्स करें। आप मसाले अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। अब मसाले अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं। आप 2 घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख दें। अब हम पराठे के लिए आटा गूंद लेते हैं। मैंने 2 कप मैदा लिया है और उसमें नमक और बेकिंग सोडा ऐड किया है। इसमें 2 खाने के चम्मच ऑयल ऐड कर दें ताकि डो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब इसको हल्के हल्के हाथों से गूंदते रहें ताकि डो सख्त ना हो। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहें और आटे की तरह गूंदें इसको। ना ही आटा सख्त हो और ना ही पतला हो। जिस तरह मैं आटा गूंद रही हूँ आपने भी इसी तरह गूंदना है। इसको अच्छे से गूंदें। आटा अच्छे से गूंदें ताकि डो नरम तैयार हो। अब आटे की डो तैयार हो चुकी है। अब इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख दें ताकि आटा सेट हो जाए। फिर हम तैयार करेंगे पराठे की। अब आटा तैयार हो चुका है। अब इसके पेड़े बनाएंगे हम। अभी नॉर्मल मैं पेड़े तैयार कर रही हूँ। इसके बाद मैं ऑयल लगा के इसके रोल वाले पेड़े बनाऊंगी। अब एक एक पेड़ा लें और उसको बेल कर उसके ऊपर ऑयल लगा कर उसको रोल कर लें। जिस तरीके से मैं बना रही हूँ आपने भी इसी तरीके से बनानी है। आपने मेरी वीडियो को स्किप नहीं करना। पूरी वीडियो आपने ध्यान से देखनी है। वीडियो का कोई क्लिप स्किप ना हो जाए। आपने इसी तरह पेड़े बनाने हैं जिस तरह मैं बना रही हूँ। नाइफ से इसको कट लगा दें और ऑयल लगाकर इसको रोल कर दें। इसी तरह रोल स्टेप बाय स्टेप करना है। मैदा लें और उसके अंदर कॉर्नफ्लोर डाल दें। अब जो मैंने मैरिनेट किया था अब इसके अंदर डालकर इसको फ्राई करते हैं। अब चिकन का एक पीस लें, उसको मैदे की कोटिंग करें और बाद में फिर पानी में डालकर फिर इसको दोबारा मैदे की कोटिंग करनी है। अब ये स्टेप बाय स्टेप ये सारा ऐसे ही चिकन बनाना है। फिर इसको फ्राई करना है ताकि चिकन अच्छे से क्रंची हो जाए। ये मेरी सीक्रेट सॉस है। इसकी रेसिपी मैं आपको जल्द ही शेयर करूँगी अपने यूट्यूब चैनल पर। अब कढ़ाई लें और उसमें ऑयल डालें। जो हमने चिकन मैरिनेट किया था अब इसको हमने फ्राई करना है। आंच हल्की रखिएगा ताकि अच्छे से पक जाए। चिकन कच्चा ना रह जाए। बाकी सारे इसी तरह फ्राई कर लें। माशाल्लाह से हमारा चिकन देखिए गोल्डन हो चुका है। जो हमने पेड़े बना कर रखे थे ना अब इसके पराठे बनाते हैं। पराठे की रेसिपी भी आपको मैं यूट्यूब पे शेयर करूँगी। स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो करें। माशाल्लाह से हमारा पराठा रेडी हो चुका है और हमारे जिंगर चिकन भी तैयार हो चुके हैं। अब इसको निकाल लें। अब पराठे पर जो हमने सीक्रेट सॉस बनाई थी अब वो लगाते हैं। अब स्टेप बाय स्टेप इसको फॉलो करें।
हमारा जिंगर पराठा रोल तैयार हो चुका है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।